Hello students, good evening. Once again we are together. I hope आपने पहला lecture optics पे देखा होगा. उस पहले lecture में we got familiarized with the basic terminology of optics. Let's quickly recapitulate the whole thing. We talked about optics. It is a branch of physics which deals with the study of light and vision. Light is a form of energy which makes seeing possible. It produces sensation of vision, जिसकी help से हम दुनिया को देख पाते हैं. Then we shared some of the facts like human eyes are not equally sensitive for all colors, for all wavelength. So we know that human eyes are more sensitive for the middle part of spectrum. Also we noticed that light is an electromagnetic wave having wavelength ranging from 400 nanometer to 700 nanometer, or we can say from 4000 angstrom to 7000 angstrom. Then we talked about the scope of optics, हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, and different classification. तो broadly हमने optics को दो part में classify किया था. One was geometrical optics, which is also called ray optics. Geometrical optics is based on rectilinear propagation of light. That is, we assume light travels in straight line. And under geometrical optics, we are going to study reflection, refraction, and shadow formation. Then we talked about physical optics, which is further subdivided into two parts. One is wave optics, other is quantum optics. Wave optics is based on wave nature, and we assume light travels in the form of waves, and we study interference, diffraction, polarization. And then finally, quantum optics, which is based on particle nature of light, and the particle of light is called photon. And under that subheading, अपन पढ़ेंगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एंड विच वी आर गोइंग टू स्टडी एज अ पार्ट ऑफ मॉडर्न फिजिक्स. वहां पर अपन बात करेंगे केमिस्ट्री में, शुरू में, इलेवेंथ में, इन द बिगिनिंग यू मस्ट हैव स्टडीड एटॉमिक स्ट्रक्चर. वहां पर आपने थोड़ा बहुत फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में जाना होगा. डिटेल में फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट और क्वांटम नेचर ऑफ लाइट को हम लोग मॉडर्न फिजिक्स में डिस्कस करेंगे. ओके, देन अगेन वी डिस्कस द क्राइटेरिया कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमें कब ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स यूज करना है, कब वेव ऑप्टिक्स यूज करना है, कब क्वांटम ऑप्टिक्स यूज करना है. तो बच्चों द क्राइटेरिया इज वेरी सिंपल. आई टोल्ड यू इफ आई से डी दैट इज द साइज ऑफ ऑब्स्टिकल और ओपनिंग, सो इट हैज टू बी कंपेयर्ड विद द वेवलेंथ ऑफ लाइट. अगर ऑब्स्टिकल की साइज वेवलेंथ से बहुत ज्यादा है तो वी कैन इग्नोर वेव नेचर एंड वी कैन अज्यूम दैट लाइट गोज इन स्ट्रेट लाइन. व्हेन डी इज कंपेरेबल टू वेवलेंथ, यस, वेव नेचर कैनॉट बी इग्नोर्ड and light cannot be assumed to be traveling in straight line. So whatever happens under this condition we explain using wave concept. In situation where d is lesser than wavelength, particle nature of light is invoked and all the phenomena are explained using particle nature of light. Then we proceeded for geometrical optics. So as I shared initially, हम लोग geometrical optics पढ़ेंगे, बाद में wave optics पढ़ेंगे and photoelectric effect that is quantum optics, ये अपन as a part of modern physics पढ़ेंगे. geometrical optics में सबसे पहले हमने बात की optical source, then optical medium, then optical ray, then optical beam, then optical object, then optical image. ये सारे छोटे छोटे टर्म्स जिनको हम लोग रेगुलरली ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स में यूज करेंगे. सो इनकी डेफिनेशंस को देखा, व्हाट एग्जैक्टली दीज टर्म्स स्टैंड्स फॉर. सो क्विकली, सो वी टॉक्ड अबाउट सोर्स. सोर्स मींस द सब्सटेंस व्हिच गिव्स आउट लाइट. वी क्लासिफाई इनटू टू पार्ट, ल्यूमिनस एंड नॉन ल्यूमिनस. ल्यूमिनस मींस दे हैव देयर ओन लाइट. नॉन ल्यूमिनस मींस दे डू नॉट हैव देयर ओन लाइट बट एक्ट एज सोर्स ऑफ लाइट बाय रिफ्लेक्टिंग लाइट रिसीव्ड फ्रॉम अदर सोर्सेज. There is one more classification of source. It is isotropic and non-isotropic. Isotropic means
these sources gives out light uniformly in all direction. Non-uniformly distribution है light energy का, तो we call it the sources non-isotropic. कुछ भी नहीं दिया हुआ ITJ के problem में, source is always understood to be isotropic. Then we talked about medium, so that is the substance through which light travels. So we know there are three mediums: opaque, transparent, translucent. Medium या कोई material opaque होगा या transparent होगा या translucent होगा, it depends on the interaction of light with the matter. And we have already said light is an electromagnetic wave. और electromagnetic wave कहते ही दिमाग में जो बात आती है, that is oscillation of electric field and magnetic field and perpendicular to direction of propagation. Okay, then we proceeded for optical ray or simply ray. This is basically straight line path of transfer of light energy. It is represented by a directed line segment. And there was one most important point, that is we cannot isolate single ray. फिर हमने बात की ऑप्टिकल बीम की. सो बीम इज बेसिकली अ कलेक्शन ऑफ रेज, बंच ऑफ रेज, वी रेफर इट एज ऑप्टिकल बीम. तीन तरीके की ऑप्टिकल बीम हो सकती है: पैरेलल बीम, कन्वर्जेंट बीम, डाइवर्जेंट बीम. पैरेलल बीम, एज द नेम सजेस्ट, ऑल द कॉन्स्टिट्यूटिंग रेज आर पैरेलल एंड डायमीटर ऑफ द बीम इज कॉन्स्टेंट. कन्वर्जिंग बीम, सो ऑल द रेज कॉन्स्टिट्यूटिंग द बीम कन्वर्जेस टू अ पॉइंट, डायमीटर decreases in the direction of propagation. Diverging beam or divergent beam, the rays diverge and the diameter increases. उसके बाद हमने बात की two very very important terms of geometrical optics: object and image. So let me repeat, बच्चों एक बार फिर से आप alert होकर के ध्यान से सुने, this is very important. ऑप्टिकल ऑब्जेक्ट और सिंपली ऑब्जेक्ट इज डिफाइंड बाय इंसिडेंट रेज. मैंने आपसे कहा ऑब्जेक्ट कहते ही दिमाग में जो फ्लैश आना चाहिए, दैट इज इंसिडेंट रेज. इनफैक्ट जिसको हम ऑब्जेक्ट कहते हैं, दैट इज ऑप्टिकल ऑब्जेक्ट, इट इज इंटरसेक्शन पॉइंट ऑफ इंसिडेंट रेज. अगर इंसिडेंट रेज पॉइंट का इंटरसेक्शन रियल है, इट्स अ रियल ऑब्जेक्ट. और अगर वो इंटरसेक्शन अपेरेंट है, रेज मिलती हुई लग रही है किसी पॉइंट पे, द पॉइंट वेयर दे अपीयर टू मीट इज द पोजिशन ऑफ वर्चुअल ऑब्जेक्ट. सो इन वर्चुअल ऑब्जेक्ट इंसिडेंट रेज आर कन्वर्जिंग एंड इन रियल ऑब्जेक्ट इंसिडेंट रेज आर डाइवर्जिंग. सो इट्स वेरी क्लियर, ऑब्जेक्ट इज डिसाइडेड बाई इंसिडेंट रेज. उसके बाद हमने बात की ऑप्टिकल इमेज. अब ऑप्टिक्स में इमेज बनती कब है? आफ्टर रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन. सो इट इज वेरी क्लियर, to define an image we have to consider reflected and refracted rays. So image is fundamentally basically a point of intersection of reflected or refracted rays. Again, if the intersection is real, it is a real image, and if intersection is apparent, it is apparent image. Kuch examples apne liye the, I showed you through ray diagram the concept of object and image. Now whenever we stand before a plane mirror, aisa roji hota hai ki hum log when we go for brush in the morning, so we see our image. So what image we see in plane mirror is basically virtual image. Similarly there can be situations, lenses, aapne dekha hoga wo jo khane ki thali hoti hai usme bhi hame apni image dikhti hai. So there are many situations. सो ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स इज वेरी वेरी क्लियर, किसको ऑब्जेक्ट कहते हैं और किसको इमेज कहते हैं. सो दैट वॉज द पॉइंट वी कवर्ड. आज अपन आगे बढ़ेंगे एंड वी नो सम मोर पॉइंट्स एंड देर आर सम स्पेशल पॉइंट्स वेयर आई वुड लाइक टू ड्रॉ योर अटेंशन. सो लेट्स गो वन बाय वन एंड देन विल मूव इन टू रिफ्लेक्शन, दैट इज द फर्स्ट फिनोमेनन, फर्स्ट इवेंट. ओके, सो वी टॉक अबाउट सम special points and we'll go one by one, or ye jo points hain, that is okay. First point bachcho jo yahan pe hum log samjhenge, that is real image can be
obtained on screen, but virtual image cannot be obtained on screen. Okay, so that's the point. Real image and virtual image. Real image can be obtained on screen, virtual image cannot be obtained on screen. So let's see the basis. It's very simple. Jahan pe virtual image ban rahi hai, light is actually not present. If you place a white paper or some white cloth, image will not be obtained on screen. Real image means it is real intersection of light rays. Real image जहां बन रही है वहां light actually present है. If you put a screen over there, तो उस screen पे whatever is the object, उसकी image बन जाएगी. So I repeat this point, and this is important. Real image can be obtained on screen, whereas virtual image cannot be obtained on screen. So if you just know the definition of image, what is real image and what is virtual image, इस पॉइंट को हम आसानी से समझ सकते हैं. ओके, द सेकेंड पॉइंट इज ह्यूमन आइज कैन नॉट डिस्टिंग्विश बिटवीन रियल इमेज एंड वर्चुअल इमेज. ओके, now let's try to understand these two points. Human eyes cannot differentiate between real and virtual image. Is point ko thoda sa detail mein dekhte hain. Suppose we have a very large mirror aur hum uski boundary nahi dekh pate hain, to aap mirror mein jo dekhoge you cannot distinguish ki wo jo aapko dikh raha hai wo real hai ya virtual hai. जैसे अभी मैंने कहा कि मॉर्निंग में हम लोग जब सुबह उठते हैं, वी डू ब्रश, मिरर के सामने खड़े होते हैं, कॉम करते हैं, तो मिरर में जो हम इमेज देख रहे होते हैं, इट इज वर्चुअल इमेज. अगर हम एक बहुत बड़ा मिरर ले लें, हमें पता ही ना चले कि हमारे सामने मिरर है, तो वो जो आपको दिख रहा होगा मिरर में, आप नहीं बता सकते कि वेदर इट इज रियल और वर्चुअल. इसको ऐसे समझे, मान लिया एक बहुत बड़ा मिरर है और आपको इमेज लड्डू की दिखाई दे रही है, लेट्स से सम स्वीट्स, और आपको नहीं पता है कि वो रियल लड्डू है या वर्चुअल है. अगर आप उसको उठाने के लिए हाथ बढ़ाते हैं तो ऑब्वियसली इट इज वर्चुअल, तो आपका हाथ मिरर से टकरा जाएगा. नाउ हियर यू आर गोइंग टू यूज योर ब्रेन, यू आर गोइंग टू यूज योर माइंड. अब आप दोबारा हाथ नहीं बढ़ाएंगे, बिकॉज यू नो देयर इज अ मिरर, एंड जो आप देख रहे हैं वो फर्जी लड्डू है, इट्स जस्ट एन इमेज. बार बार आप हाथ नहीं बढ़ाएंगे. सो ह्यूमन आईज कैनॉट डिफ्रेंशिएट बिटवीन रियल एंड वर्चुअल इमेज. आई डोंट नो, कई बार ऐसा होता है लाइक बर्ड्स, अब चिड़िया है उसने ऑप्टिक्स नहीं पढ़ी है. मान लिया चिड़िया ने शीशे में लड्डू की इमेज देखी और वो शीशे पे चोंच मारती है, थिंकिंग दैट देयर इज अ स्वीट बिहाइंड द मिरर. एक बार चोंच मारना, दो बार चोंच मारना, बार बार चोंच मारना, ऑब्वियसली चिड़िया के पास उतना ब्रेन इवॉल्व नहीं है कि शी कैन डिसाइड कि जो मुझे दिख रहा है वो रियल नहीं है, वो वर्चुअल है. ह्यूमन आईज कैन नॉट डिफ्रेंशिएट बिटवीन रियल एंड वर्चुअल. सेम इज द केस विद द एनिमल किंगडम. So in animal kingdom, eyes cannot differentiate between real and virtual. इसी के parallel एक बहुत interesting property है, and it is a property of human body. What we can say, human body cannot differentiate between reality and dream. ये हम सबका experience है. जब आप सो रहे होते हैं, when you are dreaming, suppose you are undergoing a nightmare, आप देख रहे हैं कोई बंदूक लेकर के आपके पीछे पड़ा हुआ, एंड यू आर जस्ट रनिंग मैडली अपनी जिंदगी बचाने के लिए, एंड यू सी योर बॉडी रिएक्ट्स इन अ सेम वे, और अचानक आप चीख उठते हैं, एंड देन सडनली यू फाइंड ओ इट वाज ड्रीमिंग, देन यू फील रिलैक्स.
लेकिन आप देखेंगे आपकी सांस तेज चल रही है, आपकी हार्ट बीट बढ़ गई है, आपका पल्स रेट बढ़ गया. सो दैट इज द सिचुएशन. बॉडी कैन नॉट डिफरेंशिएट वेदर यू आर ड्रीमिंग और इट इज अ रियलिटी. अगर रियल लाइफ में भी कोई आपके पीछे इस तरीके से भागता आफ्टर योर लाइफ, तो आपके जो बॉडी पैरामीटर्स हैं एग्जैक्टली वैसा ही बिहेव करेंगे जैसा ड्रीम में कोई आपके पीछे भाग रहा था. ह्यूमन बॉडी कैन नॉट डिफरेंशिएट बिटवीन रियलिटी एंड ड्रीम. सिमिलरली ह्यूमन आईज कैन नॉट डिफरेंशिएट बिटवीन रियल एंड वर्चुअल इमेज. एंड दिस इज वैलिड फॉर द एंटायर एनिमल किंगडम. ओके, सो लेट्स सी द थर्ड पॉइंट. नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट for an object oblique image to be seen. Eyes must receive rays in diverging fashion, must receive in diverging fashion. This is very very important point. In fact, this is one of the fundamental points. इसको अपन आराम से समझते हैं. मैंने कहा ना, just flow with me. Definitions and laws. इस पे आपका focus होना चाहिए. Rest all will be easy. For an object or image to be seen, eyes must receive rays in diverging fashion. बच्चे समझे इस बात को. Object हो या image, देखने के लिए जरूरी है आंखों पे rays diverging fashion में. Look at the action. मेरी आंखों पे जब rays diverging fashion में आएंगी, तब मैं object हो या image देख पाऊंगा. अगर ऐसा नहीं होगा तो what is going to happen? ह्यूमन आइज मतलब बेसिकली इट इज अ कन्वर्जिंग लेंस. लेंस के बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे अंडर ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स. बट बेसिकली लोअर क्लासेस में भी आपने थोड़ा बहुत आइज के बारे में पढ़ा है. एंड देर आर सर्टेन डिफेक्ट्स ऑफ आइज, बेसिक चीजें आपने जानी है. एंड बिट एनाटॉमी ऑफ आइज. अभी के लिए फॉर द टाइम बींग आंखों का मतलब हो गया जस्ट अ कन्वर्जिंग लेंस. और उसके पीछे एक स्क्रीन है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, रेटिना. तो ऑब्जेक्ट हो या इमेज, देखने के लिए जरूरी है आंखों पे रेज डाइवर्जिंग. लुक एट माय एक्शन, डाइवर्जिंग फैशन में. अगर डाइवर्जिंग फैशन में नहीं आती हैं, देन व्हाट विल हैपन? इमेज रेटिना पर नहीं बनेगी. और अगर इमेज रेटिना पर नहीं बनी तो वी कांट सी. आपने लोअर क्लासेस पढ़ा होगा डिफेक्ट्स ऑफ आई. जब इमेज रेटिना पे नहीं बनती है तो वी से आईज आर सफरिंग फ्रॉम डिफेक्ट. या तो इमेज रेटिना से आगे बनेगी या फिर रेटिना से पीछे बनेगी. वो आपने लोअर क्लासेस में पढ़ा है. सो आई रिपीट अगेन, आप ऑब्जेक्ट या इमेज तभी देख पाते हैं जब उसकी इमेज रेटिना पे बनती है. बट हियर इस बात को थोड़ा सा डिफरेंट वे में हम रख रहे हैं. ऑब्जेक्ट हो या इमेज, देखने के लिए जरूरी है आई लेंस पे रेज डाइवर्जिंग फैशन में आए. इस बात को लेट अस अंडरस्टैंड थ्रू फ्यू डायग्राम्स. ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स के लिए. ओके, सो हियर आई टेक अ प्लेन मिरर और ये मैंने ऑब्जेक्ट ले लिया और ये इंसिडेंट रे, ये रे रिफ्लेक्ट हो गई, ये रे इधर रिफ्लेक्ट हो गई और ये वापस हो जाएगी. अपन देख सकते हैं रिफ्लेक्टेड रेस, दे आर नॉट मीटिंग, दे अपीयर टू मीट एट दिस पॉइंट. नो दिस इज वर्चुअल इमेज एंड दिस इज रियल ऑब्जेक्ट. ओके, नाउ सपोज इफ वी स्टैंड इन फ्रंट ऑफ मिरर, सो वी कैन सी वेरी वेरी क्लियरली. ये दिस इज ह्यूमन आइज. यू कैन सी दैट जो रेज हैं वो डाइवर्जिंग फैशन में है. इसीलिए हम मिरर के सामने जब खड़े होते हैं तो अपनी इमेज देख पाते हैं. इट्स वेरी सिंपल, वी कैन सी. वो जो रिफ्लेक्टेड रेज है जो मिरर से रिफ्लेक्ट होकर आ रही है,
वो हमारी आपकी आंखों में डाइवर्जिंग फैशन में आ रही है. सो दैट्स व्हाई वी आर एबल टू सी इट. ओके, से लेट्स टेक वन मोर एग्जांपल. आई टेक लेंस और ये मैंने ऑब्जेक्ट ले लिया. सो दिस इज वन रे गोइंग स्ट्रेट, दिस इज अनदर रे गोइंग दिस वे, दिस इज अनदर रे एंड इंटरसेक्टिंग एट दिस पॉइंट. सो दिस इज रियल इमेज एंड दिस इज रियल ऑब्जेक्ट. ओके, अब अगर मुझे ये इमेज देखनी हो, सो लेट्स अंडरस्टैंड. अभी अभी अपन ने लिखा है कि ऑब्जेक्ट हो या इमेज देखने के लिए जरूरी है आई लेंस पे रेज डाइवर्जिंग फैशन में. बच्चे अगर आप अपनी आंख यहां रखेंगे तो आपको इमेज नहीं दिखेगी. इफ यू प्लेस योर आईज हियर इमेज नहीं दिखेगी. इमेज अगर मुझे देखना है तो फंडामेंटल्स आर वेरी सिंपल. ये रहा, आपको अपनी आंख यहां प्लेस करनी होगी. यहां अगर अपन अपनी आंख प्लेस करते हैं सो वी विल बी एबल टू सी ऑब्जेक्ट. सो दिस इज द पॉइंट. ओके, सो दिस इज द रीजन जहां पर आप अपनी आंख को प्लेस करेंगे तो आप इमेज देख पाएंगे. इस इमेज को देखने के लिए जो यहां पे फॉर्म हो रही है, सो आई कैन बी एनीवेयर इन दिस रीजन और ये मेरी आई लेंस पे रेज डाइवर्जिंग फैशन में आएंगी. सो दिस इज द फंडामेंटल. नाउ हैविंग गॉन थ्रू दिस फंडामेंटल, एक बात और समझ में आती है विच इज आवर नेक्स्ट स्पेशल पॉइंट एंड दिस इज ह्यूमन आईज कैन नॉट सी वर्चुअल ऑब्जेक्ट. ओके, ह्यूमन आईज कैन नॉट सी वर्चुअल ऑब्जेक्ट बिकॉज इन केस ऑफ वर्चुअल ऑब्जेक्ट इंसिडेंट रेज आर कन्वर्जिंग. आई लेंस पे रेज जो आएंगी वो कन्वर्जिंग फैशन में आएंगी और रेटिना पे इमेज नहीं बनेगी. इस पॉइंट को और अच्छे से अपन एक्सप्लेन करेंगे जब अपन आंखों की बात करेंगे एंड व्हेन वी विल टॉक अबाउट द लेंस. बट फॉर द टाइम बीइंग एक बात जो अभी अभी अपने को समझनी है, ऑब्जेक्ट हो या इमेज देखने के लिए जरूरी है आंखों पे रेज डाइवर्जिंग फैशन में आए. ह्यूमन आईज के नॉट सी वर्चुअल ऑब्जेक्ट. वर्चुअल ऑब्जेक्ट हम और आप नहीं देख सकते हैं. अब अगर हम और आप नहीं देख सकते इसका मतलब ये नहीं है कि इट डजेंट एग्जिस्ट. देर आर मेनी थिंग्स जिनको हम और आप नहीं देख पाते बट स्टिल दे एग्जिस्ट. तो कई बच्चों को वर्चुअल ऑब्जेक्ट का जो कंसेप्ट है थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील करते हैं. सी, सो दिस इज लिमिटेशन ऑफ आर आईज. हमारी आंखें इस तरीके से ऊपर वाले ने डिजाइन किए कि हम वर्चुअल ऑब्जेक्ट नहीं देख पाते हैं. ऑब्जेक्ट हो या इमेज देखने के लिए जरूरी है आंखों पर रेज डाइवर्जिंग फैशन पर आए. दिस इज द बेसिक फंडामेंटल. ओके, सो जस्ट क्विकली, सो वी डिस्कस्ड फोर स्पेशल पॉइंट्स. पहली बात अपन ने ये कही कि रियल इमेज कैन बी ऑब्टेंड ऑन स्क्रीन एंड वर्चुअल इमेज कैन नॉट बी ऑब्टेंड ऑन स्क्रीन. द कंसेप्ट इज वेरी क्लियर, द लॉजिक इज वेरी क्लियर. जहां पर वर्चुअल इमेज बनती है वहां पर देर आर नो लाइट रेज प्रेजेंट. ओके, देन वी सेड ह्यूमन आईज कैन नॉट डिफरेंशिएट बिटवीन रियल एंड वर्चुअल इमेज एंड देन वी सेड ऑब्जेक्ट या इमेज देखने के लिए जरूरी है आई लेंस पे रेज डाइवर्जिंग फैशन में आए. कन्वर्जिंग फैशन में आएंगे तो रेटिना पे इमेज नहीं बनेगी एंड वी विल नॉट बी एबल टू सी इट. एंड फाइनली अगेन एक्सटेंशन ऑफ प्रीवियस पॉइंट, ह्यूमन आईज कैन नॉट सी वर्चुअल ऑब्जेक्ट क्योंकि वर्चुअल ऑब्जेक्ट के केस में इंसिडेंट रेज आर कन्वर्जिंग. ओके, सो दीज आर द बेसिक पॉइंट्स ऑफ ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स. सो इन ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स वी अज्यूम लाइट ट्रेवल्स इन स्ट्रेट लाइन. ओके, नाउ देयर इज समथिंग कॉल्ड प्रिंसिपल ऑफ म्यूचुअल इंडिपेंडेंस ऑफ रेज. दैट इज रेज आर इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर, दे डू नॉट अफेक्ट ईच अदर, दे ट्रेवल इन द मीडियम एज इफ नॉट अफेक्टेड बाय प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ ईच अदर. सो जस्ट giving two important principle
one we are already familiar, and this is that is rectilinear propagation. And the other is so rays are mutually independent. These are the two principles. This we can also sum it as principle of mutual independence of rays. And rectilinear propagation के बारे में already we have talked about. We assume that light travels in straight line. Now this principle of mutual independence of rays is nothing but this is extension of principle of superposition of waves. उसी का पार्ट है, उसी को अपन ने एक डिफरेंट लैंग्वेज में एक्सप्रेस कर दिया कि रेज बिहेव इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर, दे डू नॉट अफेक्ट द प्रॉपर्टी ऑफ ईच अदर, दे रिटेन देयर करेक्टर. सो इट इज जस्ट द सिमिलर थिंग, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स. सो वी सॉ ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स इज बेसिकली एन अप्रोक्सीमेशन. जब आप वेव नेचर को इग्नोर करते हैं तो वेव ऑप्टिक्स बिकम्स ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स. सो वेव ऑप्टिक्स इज लाइट एनर्जी ट्रेवल्स इन द फॉर्म ऑफ वेव्स, एंड दिस अ वेरी फेमस प्रिंसिपल, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स. सो प्रिंसिपल ऑफ म्यूचुअल इंडिपेंडेंस ऑफ रेज इज सेम एज प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स. सो इट सिंपली सेज वेव्स व्हाइल ट्रेवलिंग, सो वी कैन से रेज व्हाइल ट्रेवलिंग इन अ मीडियम behave independent of each other, not affected by presence or absence of each other, they retain their identity. और इसका proof बहुत simple है. If we just look around, अगर हम अपने आसपास देखें, the rays are traveling in different direction from different object, crisscrossing at millions of point. But जब हम आप देखते हैं, like right now in the recording room, I have many things around me. I can see very clearly the curtain, the bed, the laptop, the screen, the desktop, and there are many hardwares around me. हम clearly देख पा रहे हैं, आप भी देख पा रहे हैं जहां पर आप मुझे सुन पा रहे हैं. So when these waves or rays hit our retina, they retain their character. But while traveling, they are crisscrossing, meeting each other, but retaining their character. अगर ऐसा नहीं होता, दिस वर्ल्ड वुड हैव बीन वेरी वेरी वियर्ड. ये दुनिया बहुत ही अजीब और गरीब होती. जो मैं देखता वो एक्चुअल से डिफरेंट होता. सो इट वुड हैव बीन अ वेरी वेरी डिस्टॉर्टेड इमेज. सो दीज आर द टू फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स, दैट इज रेक्टिलिनियर प्रोपोगेशन एंड प्रिंसिपल ऑफ म्यूचुअल इंडिपेंडेंस ऑफ रेज, विच इज नथिंग बट एक्सटेंशन ऑफ प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स. ओके, having done this thing, so let's move slowly into the first phenomenon, and it is reflection. So here we go, baat karenge bachche apan reflection ki. Reflection ki baat karne ja rahe hain. This is our first topic. Now we have a proper background. Now we know what is object, what is image, what is source, and we know certain fundamentals. So we understand rays while traveling in a medium retain their character. We know agar hame object ya image dekhna ho to eye lens must receive rays in diverging fashion. Okay, now there is some very interesting fact. Hame se all of us think that we see because of eyes. Actually ye jo dekhna hai, that is the act of seeing, is happening in mind.
It is your mind which sees, of course, through your eyes. इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे, जस्ट मैंने मेंशन किया है. इसी तरीके से जो सुनना है, दैट इज द एक्ट ऑफ हियरिंग, इट टेक्स प्लेस इन माइंड, नॉट एट द ईयर. तो ये जो देखना है, सुनना है, इट हैपेंस इन माइंड. सो द एक्ट ऑफ सीइंग हैपेंस इन माइंड. दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट. समडे विल रिटर्न टू इट. अपन जब बात करेंगे वेरियस डिफेक्ट्स, तो वहां पे इस पॉइंट को एक बार वापस से डिस्कस करेंगे. बट लेट मी रिपीट इट, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. प्राइमरीली हम सब सोचते हैं आंखों से देखते हैं, कानों से सुनते हैं. दिस इज नॉट द फैक्ट. इनफैक्ट हमारा देखना और सुनना ये जो है, इट हैपेंस इन माइंड. दिस इज हैपनिंग इनसाइड माइंड. आंखें केवल एक इंस्ट्रूमेंट है. कई बार ऐसा भी होता है, हम सब जानते हैं, वी नो इट. सपोज योर फ्रेंड इज लॉस्ट इन सम थॉट्स, उसकी आंखें खुली हुई हैं, लोग उसके सामने आ जा रहे हैं, बट ही इज नॉट अवेयर कौन आया कौन गया. फिर हम उसको थोड़ा सा शेक करते हैं कि अंकल जागो, और उसके सामने आंखों के सामने हाथ वगैरह हिला के देखते हैं, ही डजंट रिस्पॉन्ड. उसको शेक करना होता है, ही इज लॉस्ट समवेयर, इन अदर वर्ड ही इज लॉस्ट इन हिज थॉट. तो ये जो देखना सुनना है, फंडामेंटली इट हैपेंस इन माइंड. ओके, सो वी take up this topic, that is reflection. Okay, so let's go step by step, one by one. So the first point we understand, the phenomenon of bouncing back of light energy into same medium when light energy is obstructed by some surface is called reflection. So what happens when light travels? It comes across some obstruction, a part of energy bounces back into the same medium. So this phenomenon of bouncing back of light energy into same medium when it is obstructed by some surface is called reflection. Okay, so that's the reflection part, that is when it is obstructed. Or is obstructing surface ko hum reflecting surface keh sakte hain. So we can call it reflecting surface. Okay, now this reflection is divided into two basic categories. So one category is specular reflection and the other category is irregular reflection. Specular reflection, इसको अपन regular reflection भी बोलते हैं. तो रिफ्लेक्शन की दो कैटेगरी हो सकती है. वन कैटेगरी इज स्पेकुलर और रेगुलर रिफ्लेक्शन, द अदर कैटेगरी इज इररेगुलर रिफ्लेक्शन. इसको अपन डिफ्यूज रिफ्लेक्शन भी बोलते हैं. ओके, नाउ व्हाट हैपेंस इन रेगुलर रिफ्लेक्शन. रिफ्लेक्टेड लाइट गोज इन well defined direction. So this is a basic property. Energy is reflected back in well defined direction, whereas here light energy is scattered. Light goes in different direction, scattered goes in
different direction. Okay. Now, the criteria is very simple. If surface is rough or smooth, so for regular reflection the surface has to be smooth. So if surface is smooth, regular reflection is taking place, and surface is rough in case of irregular reflection. Bahut simple criteria, surface rough hai, irregular reflection hoga, diffuse reflection hoga, light energy scatter ho jayegi, it will go in different direction. Surface agar smooth hai, regular reflection will take place, we call it specular reflection also, and it goes in well defined direction. Agar isko main ray diagram se represent karu, to I can represent it like this. So plane mirror is an example of smooth surface, aur is pe agar light energy incident hoti hai, so we can see the reflected light goes in well defined direction. Now this is how we can represent a rough surface, or agar is pe light energy incident hoti hai to it is scattered, it goes in different direction. So this is how we represent irregular reflection. So in case of irregular reflection, surface is rough. Okay, so reflection is basically the phenomenon of bouncing back of light energy into same medium when it is obstructed by some surface. दो तरीके के रिफ्लेक्शन होते हैं, वन इज रेगुलर, अदर इज इरेगुलर. रेगुलर रिफ्लेक्शन इज ऑल्सो कॉल्ड स्पेकुलर, एंड इन दिस केस लाइट एनर्जी गोज इन वेल डिफाइंड डायरेक्शन, एक फिक्स डायरेक्शन में जाती है, स्पेसिफिक डायरेक्शन में जाती है. और रेगुलर रिफ्लेक्शन कब होता है? व्हेन सरफेस इज स्मूथ. ऑन द अदर हैंड इरेगुलर रिफ्लेक्शन, व्हेन सरफेस इज रफ, इरेगुलर रिफ्लेक्शन टेक्स प्लेस एंड लाइट एनर्जी इज स्कैटर्ड, इट गोज इन ऑल डायरेक्शन, सो इट इज ऑल्सो रेफर्ड एज डिफ्यूज रिफ्लेक्शन. अब यहाँ पे कुछ खास बातें हैं जो अपने को समझनी है, सो आई कॉल देम, सो लेट्स अंडरस्टैंड. सो दिस इज रिमार्क, आई कॉल इट. सो दिस इज वन. नाउ बिकॉज ऑफ इरेगुलर रिफ्लेक्शन, we are able to see objects from different direction. We are able to see object from different direction. जस्ट लाइक आपने पढ़ा है फ्रिक्शन, फ्रिक्शन इज अ नेसेसरी एविल, यानी फ्रिक्शन हमारी आपकी जिंदगी की जरूरत है, हालांकि इसके नुकसान भी बहुत हैं, बट इट इज अ नेसेसरी एविल. तो फ्रिक्शन के साथ हमें जीना है, और ये हमारी जरूरत भी है, और इससे हमें तकलीफ भी है. सिमिलरली रेगुलर और इरेगुलर रिफ्लेक्शन, इरेगुलर रिफ्लेक्शन की वजह से वी आर एबल टू सी ऑब्जेक्ट फ्रॉम डिफरेंट डायरेक्शन. आप देखो क्लास में यू सी योर टीचर, All of you are able to see teacher. Similarly, teacher भी आपको सबको देख पाती है. Day to day life में मम्मी सबको दिखती है घर में, ऐसा नहीं होता सिर्फ कुछ लोगों को दिखती है, कुछ लोगों को नहीं दिखती है. So this is a very common example. तो I just repeat, और इसको बच्चे समझने की कोशिश करें, क्योंकि irregular reflection में what is happening? Irregular reflection में light is going in different direction. तो irregular reflection की वजह से we are able to see object from different direction. अब आप देखो जैसे ये मेरा हाथ है, दिस इज माई हैंड, लाइट एनर्जी इज कमिंग फ्रॉम द टॉप एंड इट इज गोइंग इन ऑल डायरेक्शन. सो व्हेन आई रेज माई हैंड, ऑल ऑफ यू आर एबल टू सी इट. कैन यू सी इट? आई नो, यस यू कैन सी इट. आप सब देख पा रहे हैं, जस्ट बिकॉज मेरे हाथ पे जो लाइट एनर्जी हिट कर रही है, इट इज गोइंग इन ऑल डायरेक्शन, द कैटेगरी ऑफ रिफ्लेक्शन इज डिफ्यूज. अब आप इमेजिन करो,
वेरी डिफरेंट वर्ल्ड. अगर रिफ्लेक्शन रेगुलर होता तो इमेजिन करो मेरी बॉडी पे जो लाइट एनर्जी आती वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाती, तो क्लास में मैं कुछ बच्चों को दिखता कुछ को नहीं दिखता, मेरी आवाज सुनाई देती आपको बट मैं कुछ लोगों को दिखाई देता कुछ लोगों को नहीं दिखाई देता. सिमिलरली स्टेज पे खड़े होकर के मुझे कुछ बच्चे दिखाई देते कुछ नहीं दिखाई देते. नाउ दिस इज अ वेरी वेरी वियर्ड वर्ड कि आप में से कुछ लोग मुझे देख रहे हैं कुछ लोग नहीं देख रहे हैं, मैं कुछ लोगों को देख रहा हूं कुछ लोगों को नहीं देख रहा हूं. सो डे टू डे लाइफ में अगर आप ऐसी सिचुएशन इमेजिन करें इट विल बी अ वेरी फनी सिचुएशन एंड इट विल बी अ वेरी वेरी वियर्ड सिचुएशन. सो बिकॉज ऑफ इरेगुलर रिफ्लेक्शन वी आर एबल टू सी ऑब्जेक्ट फ्रॉम डिफरेंट डायरेक्शन. ओके, सेकेंड पॉइंट वी नीड टू अंडरस्टैंड फॉर इमेज फॉर्मेशन रिफ्लेक्शन मस्ट बी रेगुलर. नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट. इमेज बनने के लिए रिफ्लेक्शन मस्ट बी रेगुलर. इरेगुलर रिफ्लेक्शन में इमेज फॉर्मेशन विल नॉट टेक प्लेस. तो इमेज फॉर्मेशन के लिए रिफ्लेक्शन रेगुलर होना जरूरी है. बहुत सिंपल है बच्चे, जब हम दीवार के सामने खड़े होते हैं डू वी सी आवर इमेज? व्हेन यू होल्ड द न्यूज़पेपर बिफोर यू डू यू सी योर इमेज? नॉट एट ऑल. व्हाई? क्योंकि जब आप दीवार के सामने खड़े होते हैं तो वो जो आपकी बॉडी के डिफरेंट पार्ट से रेज जाके दीवार से टकरा रही होती हैं, सो इट इज क्रिएटिंग इरेगुलर रिफ्लेक्शन क्योंकि दीवार की जो सर्फेस है रफ है. द कैटेगरी ऑफ रिफ्लेक्शन इज इरेगुलर. सिमिलरली व्हेन यू होल्ड द न्यूज़पेपर द कैटेगरी ऑफ रिफ्लेक्शन इज इरेगुलर. इसीलिए प्लेन अखबार में हम अपनी इमेज नहीं देख पाते हैं. बट वेन यू स्टैंड इन फ्रंट ऑफ अ प्लेन मिरर और वेन यू होल्ड अ प्लेन मिरर इन फ्रंट ऑफ यू व्हाट डू यू सी अ इमेज? व्हाट हैज हैपेंड? व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन होल्डिंग अ मिरर एंड होल्डिंग अ न्यूज़पेपर? द डिफरेंस इज वेरी सिंपल. नाउ बाय होल्डिंग अ मिरर द कैटेगरी ऑफ रिफ्लेक्शन हैज चेंज्ड फ्रॉम इरेगुलर टू रेगुलर. आपने देखा बच्चे शांत झील. सो इफ यू स्टैंड यू सी योर इमेज. You see the reflection of moons and stars very, very clearly. But उसी झील में जब आप एक पत्थर फेंक देते हैं definitely the category of reflection changes. Earlier when it was a silent lake the category of reflection was regular. और जैसे आपने पत्थर फेंका so the surface becomes wavy, there is a disturbance over the surface of water and the category of reflection becomes irregular. So this is very very important. Okay, there is one more important point. Now how do we decide whether a surface is rough or smooth? So this is important. So I take up the third point. ऐसा नहीं होता बच्चे, अपन ने छू करके देखा rough है तो rough, smooth है तो smooth. Not like that. There is a criteria. मैंने कहा ना that's the beauty of studying physics. Physics is one of the easiest subject. Simple से logic है, definitions and laws. This is my focus. जो मेरा 18 साल का experience है IIT JEE का वो यही कहता है बच्चे. I put it in two words. Physics means the definitions and the laws. एक बार आपने definitions को समझ लिया, एक बार laws को समझ लिया, I'll tell you and I guarantee you, you will play with problems. Okay, so now किसी भी सरफेस को अगर हम क्लोजली एग्जामिन करें अंडर माइक्रोस्कोप तो कई बार आप जानते हैं कि जो आपको आंखों से हमें स्मूथ दिख रही है तो माइक्रोस्कोप में एग्जामिन करेंगे तो आप सरफेस पे देखेंगे इरेगुलरिटीज देखेंगे. सो आई टेक अ सरफेस एंड इफ इट इज एग्जामिन्ड अंडर माइक्रोस्कोप सो दिस सरफेस लुक्स लाइक दिस. So there are irregularities. So if I say D is the average size of irregularity, so now we have the criteria. So it is like this. If D is much greater than wavelength, अगर irregularities का size wavelength से ज्यादा है so surface
इरेगुलरिटीज का साइज ज्यादा है. सो सरफेस इज रफ. सो फिजिक्स इज वेरी क्लियर. नाउ इफ डी इज कंपेरेबल टू वेवलेंथ, सरफेस इज स्मूथ. सो दिस इज द लॉजिक. इट इज नॉट लाइक दैट कि अपन ने छू करके देखा रफ है तो रफ, स्मूथ है तो स्मूथ. नॉट लाइक दैट. सो वी नीड टू कंपेयर द एवरेज साइज ऑफ इरेगुलरिटी विद द वेवलेंथ. सो इफ इट इज कंपेरेबल टू वेवलेंथ इट इज स्मूथ, एंड इफ इट इज मोर देन वेवलेंथ इट इज रफ. और आपने देखा यू टेक अ रफ सर्फेस, उसमें आपको अपनी इमेज नहीं दिखाई देती है. बट वेन यू पॉलिश इट, थोड़ी देर बाद आप देखेंगे बियॉन्ड अ सर्टेन स्टेज यू स्टार्ट सीइंग योर इमेज. जब आप किसी सरफेस को पॉलिश करते हैं तो आपको उसमें अपनी इमेज दिख रही होती है. तो व्हाट आर यू डूइंग व्हाइल पॉलिशिंग? तो जब आप सरफेस को पॉलिश कर रहे हैं तो बेसिकली इररेगुलरिटीज का साइज रिड्यूस कर रहे हैं. और पॉलिश करते करते एक ऐसी स्टेज आ जाती है साइज ऑफ इररेगुलरिटी बिकम्स कंपेरेबल टू वेवलेंथ एंड द कैटेगरी ऑफ रिफ्लेक्शन चेंजेस फ्रॉम इररेगुलर टू रेगुलर. और अभी अभी आपको सिखाया बच्चे for image formation reflection must be regular. So these are the fundamentals. Okay, so let us recapitulate. Aaj humne kya is lecture mein cover up kiya. So just now we have been talking about reflection. The phenomenon of bouncing back of light energy into same medium is called reflection. जब भी लाइट एनर्जी किसी सरफेस से टकराती है अ पार्ट ऑफ एनर्जी गोज बैक इनटू द सेम मीडियम एंड दिस इज कॉल्ड रिफ्लेक्शन. एंड दैट सरफेस उसको अपन कह सकते हैं रिफ्लेक्टिंग सरफेस. दो तरीके के रिफ्लेक्शन होते हैं, दैट इज वन इज रेगुलर रिफ्लेक्शन, अदर इज इररेगुलर रिफ्लेक्शन. नाउ रेगुलर रिफ्लेक्शन इज ऑल्सो कॉल्ड स्पेकुलर रिफ्लेक्शन. नाउ इन रेगुलर रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्टेड लाइट गोज इन वेल डिफाइंड डायरेक्शन इन अ फिक्स डिफाइंड डायरेक्शन. रेगुलर रिफ्लेक्शन बच्चों कब होता है? जब सरफेस इज स्मूथ. Similarly, on the other hand, irregular reflection when surface is rough, light is scattered, it goes in different directions. So that is your irregular reflection, also known as diffuse reflection. फिर कुछ points की अपन ने बात की and I shared और मैंने आपको बताया कि हम objects को day to day life में देख पाते हैं different position से because of irregular reflection. So irregular reflection makes it possible to see objects from different direction. उसके बाद हमने बात की for image formation. Now this point is very very important. For image formation बच्चों reflection must be regular. So let us repeat this point once again. Very very important. For image formation reflection must be regular. Examples लिए मैंने आपको समझाया कि दीवार के सामने खड़े होते हैं तो हमें अपनी इमेज नहीं दिखाई देती है. मिरर के सामने खड़े होते हैं तो हमें अपनी इमेज दिखाई देती है, क्योंकि जब दीवार के सामने खड़े होते हैं कैटेगरी ऑफ रिफ्लेक्शन इज इररेगुलर, और मिरर के सामने जब खड़े होते हैं तो कैटेगरी ऑफ रिफ्लेक्शन इज रेगुलर. और ये रेगुलर और इररेगुलर सरफेस रफ है या स्मूथ है, हाउ वी आर गोइंग टू डिसाइड? दिस इज डिसाइडेड बाय कंपेयरिंग साइज ऑफ इररेगुलरिटी ऑफ द सरफेस विद द वेवलेंथ. इफ इट इज कंपेरेबल इट इज स्मूथ, एंड इफ इट इज मोर इट इज रफ. सो दिस इज द क्राइटेरिया. उससे पहले आज हमने बहुत सारे स्पेशल पॉइंट्स भी डिस्कस किए एंड वी शेयर्ड समथिंग वेरी वेरी इंटरेस्टिंग. आई रिपीट, ऑब्जेक्ट हो या इमेज देखने के लिए जरूरी है आई लेंस पे रेज डाइवर्जिंग फैशन पर आए. ह्यूमन आईज कैनॉट सी वर्चुअल ऑब्जेक्ट. लास्ट बट नॉट लीस्ट, देखना सुनना, इनफैक्ट टू बी स्पेसिफिक, देखना आंखों से नहीं होता है. द इवेंट ऑफ सीइंग इज हैपनिंग इनसाइड माइंड इनसाइड ब्रेन. सो दीज आर बेसिकली द फंडामेंटल्स. नेक्स्ट लेक्चर में वी आर गोइंग टू एंटर इनटू न्यूमेरिकल्स. वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन एंड देन वी कैन प्ले विथ प्रॉब्लम्स. वी विल टेक वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम्स और मैं यही चाहता हूँ. एंड बच्चे एक चीज जो मैं हमेशा शेयर करता हूँ और आपसे भी शेयर करूँगा, वी आर नॉट टीचर्स, वी आर मेंटर्स. मुझे पता है आप सब बहुत टैलेंटेड हो, मुझे जो भी आता है मैं आपको सिखाना चाहता हूँ. और दिन रात डे इन डे आउट आई हैव ओनली वन थॉट कि मैं कर सकता हूँ तो मेरा बच्चा भी कर सकता है. मैं सिखाने को तैयार हूँ और आप सीखने को तैयार हैं. आई डोंट सी एनी रीजन कि मेरा बच्चा अच्छा स्कोर क्यों नहीं करेगा. वो जिस
टारगेट को लेकर के बैठा है और मुझे इतनी शिद्दत से सुन रहा है, डेफिनेटली दैट टारगेट कैन बी अचीव. फिजिक्स इज वन ऑफ द इजिएस्ट सब्जेक्ट. पिछले 35-40 सालों में बच्चे मैंने ऐसी कोई प्रॉब्लम आईआईटी की नहीं देखी है जिसका सोल्यूशन एक लाइन या दो लाइन से ज्यादा हो. सो हार्ड वर्क इन राइट डायरेक्शन विल गिव यू सक्सेस. कीप मूविंग विद मी, जस्ट फ्लो विद मी. जिन पॉइंट्स पे मैं फोकस कर रहा हूं, स्ट्रेस कर रहा हूं, उनको ठीक से समझो, सुनो, सीखो. एंड अगेन कमिंग टू द इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पार्ट, ये मैंने शेयर कर दिया है. सो वी गो अल्टरनेटली, दैट इज ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स एंड इलेक्ट्रोस्टैटिक्स. सो आई एम जस्ट वेटिंग फॉर योर व्यूज एंड फीडबैक कि मुझे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में क्या लेना है. इफ आई एम टू टेक राइट फ्रॉम द बिगिनिंग, आई कैन टेक अप दैट, और आई कैन रिवाइज इलेक्ट्रोस्टैटिक्स थ्रू प्रॉब्लम, या फिर कोई स्पेसिफिक टॉपिक है जिसमें आपको इशू आ रहा है, गैप्स हैं, वो मुझे शेयर कर सकते हैं, तो आई कैन टेक अप दोज टॉपिक्स ओनली. सो आफ्टर आई रिसीव योर व्यूज एंड फीडबैक, आई विल डिसाइड हाउ आई विल गो अबाउट इन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स. थैंक यू स्टूडेंट्स, एंड इनफ फॉर द डे. कीप लर्निंग, स्टे सेफ, एंजॉय. God bless you.